हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। और ज़रा इन 3D पोर्ट्रेट्स को देखिए। और गाइस, इन 3D पोर्ट्रेट्स को बनाया है हीथर डिवे ने। हीथर डिवे एक पीएचडी की स्टूडेंट है। पर गाइस, आप शॉक हो जाओगे जब आप ये सुनोगे कि हीथर डिवे ने इन फेसेस को किस तरह से बनाया है। हीथर डिवे ने इन 3D पोर्ट्रेट्स को बनाया है यूज़ हुई सिगरेट्स और च्युइंगम्स के डीएनए से। गाइस, जब हम किसी च्युइंगम को चबा के फेंक देते हैं उसमें भी हमारा थोड़ा डीएनए रह जाता है। गाइस, इसी की मदद से हीथर डिवे ने इन 3D पोर्ट्रेट्स फेसेस को बनाया है। तो गाइस, अगर वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना। मिलते हैं अगले वीडियो पे। थैंक यू गाइस।